काश मुझे इसके बारे में पहले पता होता तो मजा नहीं आ जाता। ये जो मेरे हाथ में बॉक्स देख रहे हो इसके अंदर बहुत काम की चीजें हैं। हाँ चीजें, चलो शुरू करते हैं इस बॉक्स को उथल पुथल करके खोलने के साथ। पहली बार हमारी चीजों की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं पापा जी। इसमें है इतनी सारी चीजें। ये जो मेरे हाथ में आप ब्रश देख रहे हो इसका इस्तेमाल होता है बटन साफ करने के लिए, जैसे मैं भी लैपटॉप के साफ कर रहा हूँ। स्क्रीन साफ करने के लिए आती है ये बोतल और छोटा सा ये प्यारा सा कपड़ा। यार इसने तो बहुत अच्छी साफ कर दी। और जो ये मोटी बोतल है ना इसका क्या इस्तेमाल होता है आप कमेंट करके जरूर बताना। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा पापा ने साथ बैठकर हमारी चीजों की पहली बार अनबॉक्सिंग की। मैं इस प्रोडक्ट का लिंक कमेंट में पिन कर दूंगा, आप अपनी राय से अपने हिसाब से देख सकते हो। खैर इस छोटे से व्लॉग में इतना, अगर पसंद आया तो फॉलो सब्सक्राइब करके प्यार बढ़ा देना।